Good morning, students. Welcome to the new class, that is class 5. So today we are having the class of mathematics and we are going to start with the new chapter, numbers up to 99 crore, 99 lakh, 99,999. So I think you don't have any confusion about the copy. बोथ साइड रूल कॉपी, जैसे आपने फोर्थ में कॉपी यूज की थी आप फिफ्थ में भी वही कॉपी यूज करेंगे. अगर आपके पास अभी कोई न्यू फेयर कॉपी नहीं है तो आप रफ कॉपी में भी कर सकते हो, आप लूज शीट्स में भी कर सकते हो. सो इसमें घबराने वाली बात नहीं है कि मैम हमारे पास न्यू कॉपी नहीं है. यू कैन डू इट इन एनी कॉपी. जब लॉकडाउन खुलेगा तो आप न्यू कॉपी में सारा काम फेयर आउट कर देना. सो लेट्स गेट बैक टू द चैप्टर अगेन. So we are going to start with a new chapter, numbers up to 99 crore, 99 lakh, 99,999. So before starting this chapter, we are going to revise. First, we are going to recapitulate the previous concept that we have done in class 4. You have done the chapter numbers up to 9,99,999 in class 4. Yes or no? Yes, you have already done the chapter. And you already know the digits. 9,99,999. So, this is ones, tens, hundred, thousand, 10,000 and lakh. Today, in this class or in the upcoming classes, we are going to do 10 lakh, 1 crore, 10 crore. And we are also going to do international place value system also. But today, we are going only with the revisionary exercise that you are going to do it today in your copy. So, I will post the picture of the recapitulation exercise that you are going to do. So, this is the exercise you have to do. Okay, beta? Today, you have to do this. I am going to revise a concept for you, that is with question number 1. The question number 1 that is given in the revisionary sheet is that you should have know that what is period, what is place and what is place value. You already know about the concept because you have done all these concepts in class 4. I am going to revise this for you so that there will be no confusion in doing the exercise. So I'm going to take one number and I'm going to take a part only so that everything becomes clear to you. The number is 4864624. That is ones, tens, hundred, thousand and 10,000. Abhi period, place value. Tino cheeze aapne fourth mein kar rakhi hain. So I'm going to revise this for you. Period. So period को हम हमेशा बोलते हैं कि कौन, period means family, कि कौन सी family को ये number belong करता है. और आज हम करेंगे 8 के साथ. So अब बताइए 8 कौन सी family को belong करता है. ये दोनों numbers belong करते हैं एक family को और ये तीनों number belong करते हैं next family को. So अब हमें 8 के बारे में जानना है. आपको याद है ना कि ये दोनों कौन सी family को belong करते हैं. अगर याद नहीं है तो रिवाइज कर लेते हैं. बहुत आसान था. ये दोनों बिलोंग करते हैं थाउजेंड्स फैमिली को. और अगर आपको ये याद हो तो ये कौन सी फैमिली को बिलोंग करते थे? वंस फैमिली को. सो आज अगर हमसे पूछा जा रहा है कि एट की फैमिली बताओ तो एट की फैमिली क्या होगी? थाउजेंड्स. अब नेक्स्ट है आपका प्लेस. अगर आपको फोर्थ की बात याद हो तो मैंने आपको बताया था प्लेस मींस उसकी घर में जगह क्या है, वो छोटा है या वो बड़ा है. जो भी होगा हम उसके आगे उसकी प्लेस लिख देंगे. सो एट बिलोंग्स टू थाउजेंड प्लेस एंड वी कैन राइट 1,000 और वी कैन राइट 1,000 आल्सो. सो प्लेस मींस उसकी घर में जगह क्या है. एंड वैल्यू तो मैंने आपको बताया था कि वैल्यू में हमेशा बिकॉज वैल्यू है सो वी हैव टू पुट जीरो. सो आई एम राइटिंग 8 एंड आई हैव टू पुट जीरो. नाउ हाउ मेनी जीरोस विद कम विद 1,000? 1, 2 एंड 3. यू कैन काउंट द नंबर ऑफ डिजिट्स आफ्टर दैट और यू कैन राइट द नंबर ऑफ जीरोस विद 1,000. सो दीज आर द थिंग्स दैट वी हैव ऑलरेडी डन इन क्लास 4. डू यू रिमेम्बर? सो आई हैव रिवाइज द क्वेश्चन नंबर 1 ए पार्ट विद यू दैट फॉर 8 You have to write the period. Period का मतलब मैंने आपको बताया कौन सी फैमिली को बिलोंग करता है. प्लेस का मतलब उसकी घर पे जगह क्या है, वो छोटा है 1,000 है या वो 10,000 है. सो क्योंकि वो छोटा है तो हमने 1,000 लिखा.
और value का means zero लगाने, तो 8 के साथ कितने zero आएंगे, 1, 2 and 3. This is your question number 1 and there are A, B, C, D, E, F. There are 6 parts and I've done 1 part for you and you have to do how many parts now? 5 more parts for question number 1. So question number 1 is clear. Should I move to the next part? Okay. So I am going to do question number 2, that is ascending order. Ascending order to hum hamesha karte aa rahe hain. Humne third mein bhi kiya tha, humne fourth mein bhi kiya tha. Ab hum fifth mein aa gaye hain, hum phir bhi revise kar rahe hain. So iska matlab ye to bahut important concept hai aur bahut aasan bhi hai. So kaise kiya tha ascending order ka matlab kya hota hai? Chote se bada. और कैसे पता करते हैं मैंने आपको फोर्थ में भी समझाया था क्योंकि यहां ए लिखा हुआ है ना तो ए इज फर्स्ट अल्फाबेट सो आप ये सोचो कि छोटे से बड़े पे फर्स्ट से लेके आगे जाना है तो छोटे से बड़ा करना है आई एम डूइंग फर्स्ट पार्ट फॉर यू सो दैट आप सेकंड पार्ट इसको देखकर खुद करेंगे आई एम गोइंग टू राइट द क्वेश्चन फॉर यू फर्स्ट दिस इज द क्वेश्चन ओके So we are going to find सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा और फिर सबसे बड़ा नंबर ढूंढना है। और इसका ट्रिक क्या होता है? पहले तो हम देख लेंगे कि 5 डिजिट नंबर, 6 डिजिट नंबर तो नहीं है। तो इसमें कितने डिजिट्स हैं? 6। इसमें भी 6 हैं और इसमें भी 6 हैं। तो सबसे छोटा हो गया 5 डिजिट का नंबर। So 43865 is your first number. Now अब ये तीनों रह गए। अब इन तीनों में देखते हैं यहां 483 है और ये तो 438 है चलो भाई इसका काम तो अभी नहीं है इन दोनों का काम रह गया तो 438 के बाद 654 है और यहां 854 है सो अब यहां 654 पहले लिखेंगे फिर आ गया हमारा 854 अब बाकी बच गया आपका लास्ट नंबर 483654 अब जो इसका बी पार्ट है यू हैव टू डू इट योरसेल्फ आप अपने आप करने की कोशिश करेंगे और अगर आपसे नहीं होगा तो आप अपने पेरेंट्स की हेल्प लेंगे नाउ अभी आई एम गोइंग टू मूव टू क्वेश्चन नंबर 3 सो यू हैव टू राइट नंबर नेम ये तो बहुत आसान था और ये तो हम हमेशा करते हैं और ये तो बहुत सारे बच्चों का फेवरेट होता है नंबर नेम लिखना है ना सो पहला पार्ट करते हैं 53701 सबसे पहले नंबर नेम के लिए बहुत जरूरी होता है कि आप उसका नामकरण करो नामकरण का मतलब होता है आप उसके ऊपर उसकी प्लेसेस लिखो सो आई हैव रिटन द प्लेसेस नाउ इट इज वेरी इजी फॉर मी इन दोनों को आप इकट्ठा लिखेंगे सो आप लिखेंगे 53,701 वेरी गुड सो ये तो आसान है तो ये तो सब बच्चे बहुत अच्छे से कर लेंगे है ना सो अभी आपको इसके करने हैं ए से लेकर एफ पार्ट तक नाउ लास्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 4 दैट इज फिलिप्स तो आप खुद करने की कोशिश करेंगे और अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होगी तो आप पेरेंट्स की हेल्प लेंगे या मैं आपको जब आंसर्स बताऊंगी तो आप आंसर्स कर लेंगे है ना सो फिलिप्स आपका फर्स्ट है स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर ये तो सबको आता है सक्सेसर ऑफ 99,999 सक्सेसर का मतलब होता है प्लस 1 करना न्यूमरल फॉर 4,04,000 सो न्यूमरल मींस आपको नंबर लिखना है 1,00,000 में कितने थाउजेंड होते हैं और लास्ट पार्ट में आपने सारे नंबर्स को प्लस करना है फिर भी आपको कोई कंफ्यूजन होगा तो मैं आपको सारे आंसर्स बताऊंगी एंड आई एम रिपीटेड अगेन ये सारा काम आप कॉपी में करेंगे क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4 ऑल पार्ट्स जो मैंने करा दिए वो भी और जो मैंने नहीं कराए वो भी कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि मैम क्वेश्चन लिखना है मैम आंसर लिखना है अभी आप पेंसिल से काम करेंगे और आप चारों क्वेश्चंस अपनी कॉपी में करेंगे विद ऑल द पार्ट्स एंड खुद करने की कोशिश करेंगे बिकॉज इट इज अ रिविजनरी एक्सरसाइज ये नया कंसेप्ट नहीं कराया आज मैंने आपको पुराना कंसेप्ट ही रिवाइज कराया है सारा जो आप फोर्थ में करके आ रहे हैं सो आज आप कोशिश करेंगे कि अपने मामा पापा की हेल्प नहीं लेंगे दीदी की हेल्प नहीं लेंगे और खुद करने की कोशिश करेंगे पूरी एक्सरसाइज ठीक है सो वी विल थैंक यू सो मच एंड वी विल मीट इन द नेक्स्ट क्लास नाउ विद द न्यू कंसेप्ट 10,00,000 1 करोड़ 10 करोड़ ये नेक्स्ट क्लास में करेंगे मैं ये एक्सरसाइज और पूरा चैप्टर की पीडीएफ साथ में लगा रही हूँ और आप ध्यान से देखेंगे और ये फर्स्ट एक्सरसाइज जो है आपकी रिविजनरी एक्सरसाइज ये पूरी की पूरी नेक्स्ट वीक
आज कोशिश करेंगे कि पूरा का पूरा एक्सरसाइज हो जाए आपका कॉपी में. ओके ओके बाय फॉर नाउ. थैंक यू सो मच.